हेलो गाइस, ये देखो हमारे पास नया पार्सल आया है गिफ्ट हाउस से। तो हम लोग आज इसको हम अनबॉक्स करेंगे और दिखाएंगे इसमें क्या है आप लोगों को। ये आज ही नया नया पार्सल आया है, अनबॉक्स करेंगे आज और दिखाएंगे आप लोगों को क्या है इसमें। ये हम लोग आज अपना बाइक अनबॉक्स करेंगे। करेंगे पहले के थोड़ा सा कचरा है। देखिए ये चाकू, इसे हम अनबॉक्स करेंगे, खोलते हैं इसको। ये तो यहाँ काट देते हैं ऐसे, ये इसको ऐसे काटते हैं, इसको भी यहाँ काट देते हैं। ये या बहुत ही बढ़िया पैकिंग। देखिए दोस्तों, ये थर्माकोल के साथ इसको पैक किया गया है। वाह, बहुत सेफ्टी के साथ में दो। ये देखो ये वाह, ये देखिए ये ट्रैक्टर लग रहा है इसमें, पता नहीं, देखते हैं कौन सा मॉडल है, यहाँ पर रख देते हैं। और ये देखो और एक ये वाइट कलर का है, पता नहीं इसमें क्या है। या वाह, एक और है इसमें, ये देखिए इसको भी यहाँ पर रख देते हैं ऐसे। और ये एक और है, वाह, ये कुल टोटल 4 बॉक्स है, इसको यहाँ से हटा देते हैं। ये चलिए हम इसको अनबॉक्स करेंगे ऐसे, देखते हैं इसमें कौन सा मॉडल है। तो यहाँ से काट देते हैं ऐसे। ये वाह, इसमें भी बहुत ही बढ़िया सेफ्टी। अरे देखो ये थर्माकोल, अरे वाह, इसमें तो ऑटो है, इसको रख देते हैं इसमें, इसको हटा देते हैं ऐसे, ऐसे रख देते हैं इसको। वाह, ये तो बहुत ही बढ़िया ऑटो है। इसमें ये देखो यहाँ पे आदमी भी है, ये देखो ऐसे। और ये ऐसे चलता है घूम करके। ये वाह, बढ़िया ऑटो है, इसको यहाँ पे रख देते हैं ऐसे। ये और एक बात है, इसमें खोल के देखते हैं इसमें क्या है। इसको भी यहाँ से काट लेते हैं ऐसे काट लेते हैं ऐसे, इसको देखते हैं क्या है। अरे वाह, ये देखो कचरा है इसमें तो पेपर। अरे वाह, ट्रैक्टर, बहुत ही बढ़िया ट्रैक्टर। अरे इसको बनाना पड़ेगा। अरे वाह, ये देखो ये साइलेंसर, ये बढ़िया इसके ट्रैक्टर के लिए। ये जल्दी खोल लेते हैं इसका भी हम लोग ऐसे, इसको यहाँ पर लगा देते हैं ऐसे, लगाने दो। ये बन गया ट्रैक्टर। अरे वाह, ये देखो साइलेंसर है इसके लिए। तो ये हमारे ट्रैक्टर तैयार हो गया साइलेंसर के साथ में। ये चलाते हैं इसको, अरे वाह, देखो ये या इसमें तो हैंडल भी है, ये देखो ऐसे ऐसे, ये बढ़िया। इसको चलाएंगे, फिर रख देते हैं ऐसे, इसके डब्बे में रख देंगे ऐसे, इसके ऊपर में। ये इसको भी ओपन करते हैं तो इसको देखते हैं कौन सा मॉडल है। ये जैसे ये वाह, ये देखो ये ट्रैक्टर बढ़िया, वाह। अरे वाह, इसमें भी है, इसको भी बनाएंगे हम लोग। इसकी झिल्ली को निकाल लेते हैं ऐसे, झिल्ली रख देते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। वाह, ये साइलेंसर देखो, इसको लगा देते हैं यहाँ ऐसे, बढ़िया। अरे वाह, ये तो हैंडल है इसमें, इसको यहाँ पर लगाएंगे ऐसे, ये घूम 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 करके ऐसे लगाएंगे, इसको ऐसे ऐसे घुमाते हैं। देखो सीट ड्राइवर के लिए सीट है ये, यहाँ पास ऐसे लगाएंगे इसको। ये कचरा आ गया कहाँ से। ये इसका साइलेंसर है, देखो ऐसे, इसको यहाँ पे लगा देते हैं और चला के दिखाते हैं ऐसे। ये वाह, इसको ऐसे चला सकते हैं। ये इसको भी रख देते हैं हम लोग यहाँ पास इसको। तो अरे ये कितना चढ़ा आ रहा है, ये इसको रख देते हैं ऐसे। ये गाइस हमारे पास एक और बचा है, देखते हैं। ये इसमें तो आइसर लिखा है, ये देखो ट्रैक्टर का मॉडल दिखा रहा है, ये लगता है इसमें ट्रैक्टर है। इसे खोलते हैं तो इसको ऐसे काट लेते हैं इसको यहाँ से ऐसे, इसको भी काटते हैं ऐसे। वाह, ये देखो, वाह, इसमें भी कचरा लगा है। ये देखो बहुत सेफ्टी के साथ आया हुआ है हमारे पास ट्रैक्टर। वाह, बहुत ही ज़बरदस्त। इसको रख देते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा कलर लग रहा है। ये बढ़िया, इसमें भी लगा है, ये देखो ये साइलेंसर, इसको लगा देते हैं हम लोग यहाँ पास। ये ऐसे लग जाएगा, ये बढ़िया मॉडल है। अरे इसको यहाँ पास लगा देते हैं ऐसे। अरे वाह, ये इसमें भी हैंडल है। वाह, देखो ये हैंडल, इसको लगा देते हैं ऐसे। हाँ, इसमें तो सीट पहले से लगा है, ये इसको ऐसे घुमाते हैं ऐसे ऐसे। ये बढ़िया, ये स्टैंड भी लेता है ऐसे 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 वाला है। ये बढ़िया, ये इसको स्लिप मरवा सकते हैं ऐसे ऐसे, हम लोग ऐसे चलाते हैं। ये सिंगल चक्का भी चल जाएगा ऐसे। ये अरे वाह, इसमें तो 2 लाइट भी है, ये देखो। और ये इधर पीछे भी, ये देखिए कितना प्यारा लाइट है। ये नाइट में जलाते हैं इसको, ये देखो। ये हम लोग ऐसे चला कर यहाँ पास इसको यहाँ पर रख देंगे ऐसे। ये 1 2 3 4 टोटल 4 ट्राई आया हमारे पास पार्सल के द्वारा आज।